नमस्ते गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मु नीलाचल परिडा आज नुआ एक ब्लॉग को आपण मन स्वागत। आज टॉपिक है फॉर्म रे फीड रो मैनेज करिया फीड रो बंदोबस्त केमती कौन करिया ताकू मु किछि भाग रे विभक्त करछि गोटे गोटे टॉपिक ऊपर कथा बा। प्रथम तो रहिला जे फीड स्टोरेज फीड को फार्म भितर रखिबार केमती बंदोबस्त करिया चेष्टा करंतु सब बेले फार्म भितर स्पीड पाई बोली अलग एक फीड रूम रहा दरकार जो केवल स्वतंत्र फीड रही विशेष कर ध्यान दबा जो दाना बस्ता आमर रो कंपानी 50 केजी आसुची कार 60 कार 70 केजी आसुची बस्ता गुड़ाक केबे भी डायरेक्ट तले न रखी वुडन ताको जदि आम प्लांक बने कि भाड़ी बने जो तापर रखा ये कौन हम ना सी माटी सहित कि कांथ सहित संस्पर्श आसबनी दाना खराब हेनी। एंड 2 नंबर जिनस कौन ना जो रूम रे आम दाना रखा चेष्टा करिया से रूम रे कुआड़ू बाहर आड़ू तला आड़ू कि कांथर कुआड़ू पानी सिंक होकर न आसो कहीं पानी जदि रूम भीतर को आसला ताले दाना खराब होबार संभावना रही। सबुबले चेष्टा करिया जो दाना बस्ता गुड़ाक रोचे आम गोदाम रे फीड रूम रे ताकू घोड़े रखा रखा द्वारा कौन हम ना दाना भितर मॉइस्चर तैयारी होनी। एंड दाना देला पर आमर जो किछि किछि दाना बड़ी जाऊँ पैकेट 2 पैकेट ताको सब घोड़े रखा कि मुह बांधिकी रखा। देन रहा फीड दबार समय कौन करिया दाना जो स्टोर रूम रे हम रोचे दाना रूम रे सेटा सब गोटे ओजन करिया मेसीन गोटे रहा निहा दरकार। दाना दबा पूर्व आमर केते एली बार्ड अच्छा केते बंची बार्ड अच्छा तांको केते दाना दिया हो ये गोटे कैलकुलेशन प्रॉपर हवा दरकार। देन आम पाखे जी फीडर अच्छी नंबर ऑफ फीडर रे केती केती को फीडर रे केते लेखाए दाना पड़ो तार भी आम पाखे गोटे हिसाब रहा दरकार। जदि आम दाना सबू फीडर सामान भाव दौना जो साइडटा अधिक दाना पड़ो तार बॉडी वेट टी अधिक रो पटा को फीड कमिज से बॉडी वेट कमिज। देन रहा कौन ना फीडर गुड़ाक आम सब फीड सरला तार बेस प्लेट और फनेल को भल पोछिक सफा करदा दरकार। से कौन फंगस हेनी फंगस हेले जो सब केमिकल मिसिक दाना तैयारी होता सी आउ प्रॉपर काम लगनी। आउ दाना दबार प्रोसीजर कौन सब फीडर को एकदम टॉप को टेकिदा ऊपर को टेकी देकी दाना दबा दाना पकई सारा पर सब फीडर को गोटे गोटे कर तले पकेबा। ये कौन ना जो दाना दे आसला से गोटे आड़ दाना देला से आ गोटे आड़ बाड़ भुकला धनिया जाओ गोटे सेड आकार 5000 कैपेसिटी गोटे आकार सेड तार आम प्रथम दाना देला से लास्ट कुकुड़ा सब सी भोकर एपट सेपट होकर से आम जो पार्टीशन देथिबा से पार्टीशन क्रॉस करके एपटू पलि आसे से सब प्रॉब्लम होता। जदि आम फीड लगे देथिबा आगु फीड पकई देथिबा ऊपर टेकी गोटे थर दाना तलू करवा फीडर सब ताले गोटे समय समस्त खाଇବା आरंभ हो गोटे समय खाଇବା समस्त सर। बर्तमान आलोचना करिया ड्रिंकर फीडर केतरा लागिवो केमिति लागिवो। जदि फीडर कथा कहजिवो प्रति 3टा फीडर लागिवो 100 कुकुड़ा पाई बोली माने 100 छुआ पाई बोली 3टा फीडर। फीडर साइज केते हवा दरकार ना 8 केजी फीडर हवा दरकार फनेल 2 केजी 8 + 2 10 केजी फीडर 100 कुकुड़ा 3टा लेखे फीडर। ठीक सेमतिका चिक फीडर भी छुआ समय खाया फीडर भी प्रति 100 कुकुड़ा को 3टा लेखाए फीडर लगे। एंड फीडर केमती लगे ना फीडर कॉम्बिनेशन हवा दरकार गोटे फीडर तापर गोटे ड्रिंकर देन गोटे फीडर गोटे ड्रिंकर ए टाइप रो ऑड इवन लगे। एंड जो पाइप रे आम पानी सप्लाई करिया ऑटो ड्रिंकर ताको सब ध्यान रखा दरकार से पाइप रे कौन लीकेज न रो लीकेज रही कौन हम ना सी सब लिटर उपर पानी पड़ो फार्म गंधिया हम एमोनिया गैस तैयारी हो। एंड जो आमर वाटर लाइनिंग जो करूँ आम ध्यान रखा से अंडुलेसन जमी न हो तल ऊपर जमी बका दगा न हो सीधा रही कौन हम ना से पानी रही जदि पानी कौन सी गोटे पाइप लाइन भितर 5-7 दिन रहीगला से पानी से सड़ा आरंभ कर से प्रॉब्लम जमी फार्म हेनी ताको विशेष ध्यान देवा पड़ो। फीड केतेबेले दबा फीड दबार गोटे सब समय सारणी गोटे तैयारी करते पड़ो आमको पार्टिकुलर से समय जमी कुकुड़ा को दाना दिखाई आम विशेष ध्यान देवा दरकार। कहीं रेगुलर गोटे टाइम रे जदि आम दाना दबा ताले कुकुड़ार डाइजेस्टिव सिस्टम रे किसी प्रॉब्लम होनी कि कौन पेट जनित प्रॉब्लम सेते मात्रा हेनी।
एंड आ गोटे जिन सब रनिंग फिड्रे बाड़ रहा सब भल फिडर सब दाना रोचा भल कि खरा दिन तो रनिंग फिड्रे रखिपारानी से आम फिडिंग टाक जब 4 भाग में भाग करदे और रेगुलर से बेस दबा ये कौन हो ना बाड़ स्ट्रेस मैनेजमेंट एंड डाइजेस्ट सिस्टम मैनेजमेंट सब जो ठीक हो एग्जांपल केमती आम भाग कर धनिया जो आम प्रथम फिडटा लगे उपरओली आमर 4:30 देन राति 8टारे पुणी फिड दबा राति 12टारे पुणी फिड दबा देन आउे पाहांतिया 5टा दबा एम जदि आम 3-4 भाग में फिडटा देदबा दिन सारा बाड़ खाई नथिबे पेट्रे गैस प्रॉब्लम होता फ्रिक्वेंटली दबा एबे धनिया जो आम कुकुड़ा को एट ए टाइम जो 5:30 6टा बेलू जो दाना देले से एट ए टाइम अधिक दाना देदबा पूरा राति सारा दाना देदबा या द्वारा कौन हम ना जो कुकुड़ा अधिक खाईदे दिन सारा भोकर अच्छी पेट्रे प्रॉब्लम हो आरंभ देन किसी कुकुड़ा जो मैंने टी स्ट्रेस थे से लेट्रे स्ट्रेस रिलीफ हो राति 9टा 10टा बेले खाया गला सी तो फिडर दाना नथिबे से जब 4 भाग करके दबा या द्वारा कौन हम ना बॉडी वेट मैनेज वेट लॉस हेनी एंड सब कुकुड़ा दाना खाई पारे प्रॉपर्ली लास्ट एवं सब जरूरी जिनस आमे प्रति सप्ताह जदि जी पार्टी प्रतिदिन एफसीआर काढ़ी पारे कि कम से कम प्रति सप्ताह थे आम एफसीआर बाहर करा दरकार एफसीआर कौन फीड कंजप्शन रेशियो बाड़ आमर को रेशियो रे कंजप्शन कर माने बाड़ जी दाना खाऊँ से रेशियो बॉडी वेट आसुक नहीं तार कैलकुलेशन कहते एफसीआर एफसीआर सब जी कम रु कम फार्मर से बेनिफिट नब एफसीआर जब हाई है अधिक रु अधिक होगला ताले फार्मर को लॉस हो एफसीआर काढ़ार तरीका आम अन्य वीडियो कथा जदि एफसीआर आपंकर कम अच्छी तो बहुत बढ़िया बैच आप प्रॉफिटेबल होगा जाऊँ जदि एफसीआर अधिक अच्छी आमको किसी जिन ध्यान देवा पड़ो जमीक कौटा आम फिड वेस्ट हो देखा पड़ो आमर दाना घरे मूषा फिड नहीं जाऊँगी कि फिडर आम जो फिड पकाउं अधिक मात्रा पकाउं कुकुड़ा खाइला बेले तले पकई दूसरी आम दाना देला बेले किसी फिड तले पड़ू कि ए सब जिन आमको ध्यान देवा पड़ो फिड आम वेस्ट होना कौन जदि ना आमको 2 नंबर जिन बताया पड़ो जे बाड़ मानक झाड़ा केमती हो कारण जब दाना झाड़ा हो चून झाड़ा होमें जी फिड देले भी एफसीआर आमर बढ़ी बढ़ी ही जीव जदि झाड़ा होमें मेडिसिन ट्रिटमेंट करें देन आउ गोटे पॉइंट उपर कथा कौन ना आम फार्म लिटर कंडीशन कौन अच्छी प्राय फार्म तो डीप लिटर प्रोसीजर आम कुकुड़ा चाष कर डीप लिटर जब लिटर भी खराब हो जाए एमोनिया गैस हम झाड़ा हाँ आरंभ हम 3 नंबर जिनस को आम लिटर को भी चेक करा दरकार एंड लास्ट जिनस आमर वाटर कंजप्शन को आम मापा पड़ो आमर स्टार्टर कि डेभलपर फिडर समय बाड़ कैजुअली 2 गुणा पानी पीए जी दाना खाइब तार 2 गुणा फिनिश समय 2.5 गुणा जाए पानी पीओ आ खरा दिने से बढ़िक आमर 3.5 ରୁ 4 गुणा जाए बढ़ जदि बाड़ प्रॉपर्ली पानी भी पीऊ नाल आमर फिड मैनेज करवाटा एफसीआर मैनेज करवाटा इजी हेनी खरा दिन विशेष ध्यान केवल आम खरा बेले दिन टाइम फिड ऑफ रखा चेष्टा करवा 9टा 10टा भितर कुकुड़ार जमी डाइजेस्टिक पेट खाली जाइए एंड फिड ऑफ कर देथिबा एंड चेष्टा करूँ 4:30 5टा पर जमी भी फिड आमर पड़ जाइए कहीं बाड़ लंबा समय भोकर अच्छा ताठू अधिक जदि बाड़ को आम भोके रखा ताल आमको सीआईडी होवार चांसेस भी रोचे एंड विशेष करके जो दाना एट ए टाइम देदा दिन जाक आम भी फार्म रे चाल बुल कर ढाली गोटे थर दाना देदा जो कुकुड़ा चाषी भाई मैंने भावुं से भूल तापाई तरीका है आम 3 ରୁ 4ଟା भाग करके दाना दबा ये कौन ना स्ट्रेस रिलीफ हम तर स्टमक ठीक लिवर कंडीशन बढ़िया सब बढ़िया सब जिन बढ़िया वीडियो एमती भी बहुत लंबा है आज वीडियो को ये रखा काली आम आलोचना करवा फार्म रे वाटर मैनेजमेंट एंड मेडिसिन मैनेजमेंट आपण मैंने मूल्यवान समय देकर वीडियो देखि विशेष धन्यवाद थैंक यू।